and we have done a few examples. We have done few basic examples related to the concept of double integral, basically, specifically. So we have also done how to formulate, how to create limits or a definite integral. So let us start with a few more examples, important examples even. So the example is, we need to evaluate e raised to power 2x plus 3y, e raised to power 2x plus 3y dx dy over the triangle bounded by the lines. क्लास चल रही है, बाद में आप आइएगा. क्या काम है? किससे मुतल्लिक है? दीजिए. हेलो यस सर. आखिर आर यू लिसनिंग? आर यू लिसनिंग? यस सर. सो वी हैव टू इवैल्यूएट. साउंड डबल आ रहा है, एक मिनट रुक जाइए. मैं सर आपके तीन आईडी होने शायद इसलिए ये ऑटोमेटिकली क्रिएट हो रहा है. अभी देखिए, देखते हैं आवाज तो नहीं दोबारा आता. So we have to share, we have to solve, we have to evaluate this double integral over the triangle bounded by the lines x0, y0 and x plus y is equal to 1. These are the equations of three lines. Now in xy plane, this is x-axis and this is y-axis. And we know that on x-axis, y is 0, this equation. On y-axis, x is 0, this line, and x plus y is equal to 1. This is the line, x plus y is equal to 1. So we can find out these points. This point is very much clear. This is origin point with coordinates 0, 0,
and on x-axis we know that y is 0. So when you put y is equal to 0 here, x will be 1. And on y-axis, x is 0. When you put x 0, y will be 1. So this point is 0, 1. So we can name this point as A, and we can name this point as B. So we have to evaluate this double integral over the boundary of this triangle. So you can shade this region. This is the region of integration. So we have to evaluate this double integral. This region is denoted by capital R. Now we know that we have to find out the region of integration. This is a xy plane. So xy plane will be written like this is set of ordered pairs. And in the previous class, we have discussed one limit should be in terms of a variable and other limit should be in terms of a constant. So we know that for the limits of x, we shall plot a horizontal stripe. And for the limits of y, we shall plot a vertical stripe. So you can decide one limit can be taken in terms of variable. So I take x in terms of a variable. So x varies from left to right. So at this point, x is 0. And at this point, we will get the value of x from this equation. X will be 1 minus y, comma. The limits of y will be down to up. So at this point, y is 0. And at this point, the value of y is a constant 1. So this is the way to create the limits of integration. So you can find out the value of this double integral now. Double integral over R, e raised to power 2x plus 3y dx dy. So put the limits, the limit of x 0 to 1 minus y and limit of y 0 to 1. This is e raised to power 2x plus 3y dx dy. Is it clear? Yes, sir. Now you can integrate. The limit of integration. It is coming out. So you will integrate it with respect to x first, because क्योंकि x की limits variable में है, जिसकी limits variable में होंगी, जोन सा भी वो variable है, उससे integration आप पहले करेंगे, क्योंकि x की limits variable में है, तो इसलिए you will integrate it with respect to x first. So it will be the integration of this term with the limits 0 to 1 minus y. Now you can substitute the limit. 2 in the denominator is constant. It can be taken out. Put in place of x as 1 minus y. So e raised to power 2 into 1 minus y plus 3y and minus. For lower limit 0, you will get e raised to power 0 plus 3y dy. So ultimately, little simplification is required. 0 to 1. This is e raised to power 2 and e raised to power minus 2y. Minus 2y plus 3y. So ultimately, e raised to power 2 plus y and e raised to power 3y dy. Now you can integrate it. E raised to power 2 plus y over 1 minus e raised to power 3y over 3. So you can substitute the limits now. Put the upper limit 1, so you will get 2 plus 1, that is 3, minus e raised to power 3 into 1, that is 3 over 3. This is for upper limit, and for lower limit 0, you will get 2 plus 0, that is 2. There is a negative sign. E raised to power 0 will be 1. So a little simplification is required. You can take the LCM.
LCM of 1 and 3 will be 3. So this is 3 time minus 1 time. That is 2 e raised to power 3 over 3 minus e square plus 1. Minus minus will be plus. So we can take the LCM of this term also, that come out to be 3. That is 2 e raised to power 3 minus 3 e square, and then that will be plus 3. Sir, वहाँ 6 होगा ना? कहाँ पे बेटे? 2 की जगह. ये वाला? उसके नीचे सर. बेटे 1 और सर यहाँ पे एलसीएम. एक मिनट सर, यहाँ पे जो एलसीएम लिए हैं, यहाँ पे कह रहे हैं. तो यहाँ पे 2 की जगह 2 into 3 हो जाता है, तो 6 EQ. सर अभी जो आप एलसीएम लिए हैं, अभी अभी या ये हाँ वाला? या ये वाला? नहीं नहीं वो नहीं सर, ये नीचे नीचे तो नीचे थ्री तो है. थ्री है. हाँ वो है सर, तो वहां पे 2e का पावर क्यू है ना, 2e का पावर क्यू. अच्छा हाँ सर, सही है सही है. एलसीएम तो 3 ही रहेगा सर वो हमको लगा कि वहां पे भी 1 है, इसलिए वहां पे 2 इंटू 3 होता, लेकिन वहां पे तो 3 ही है, तो 3 3 1 हो जाता है, तो 2 हो गया. हाँ जी बेटे. सो यू कैन टेक 1/3 कॉमन. इनसाइड इज 2 ई रेस टू पावर 3 माइनस 3 ई स्क्वायर प्लस 3. नाउ आई शैल ट्राई टू टेक समथिंग कॉमन सो दैट फैक्टर्स कैन बी मेड. हमारा कोशिश ये रहना चाहिए, ये जो टर्म आया है इसको आप यहाँ सेपरेट करके लिख सकते हैं, इसको फैक्टराइज कर पाए. हमारा ये ट्राई रहना चाहिए ताकि फैक्टराइजेशन आसान हो. फैक्टराइजेशन के लिए हमें कुछ स्टेप्स अप्लाई करने पड़ेंगे सो दैट फैक्टराइजेशन बन जाए. तो एक तो ये, बिकॉज ये क्या है, दिस इज ए फंक्शन ऑफ ई, तो हमें रूट फाइंड करना है कि कौन सी वैल्यू इसको सेटिस्फाई करती है. नाउ इफ वी सी, इफ आई पुट ई इज इक्वल टू 1, तो विल इट सेटिस्फाई इट, दिस इज इंपॉर्टेंट. और इफ आई पुट ई इज इक्वल टू समथिंग डिफरेंट, इफ आई पुट ई इज इक्वल टू 1, तो विल इट सेटिस्फाई दिस फैक्टर. ई इज इक्वल टू 1 अगर भर देते हैं तो 2 बन जाता है, मतलब इक्वल टू 0 नहीं आता है, तो सेटिस्फाई नहीं हो रहा उस पॉइंट ऑफ व्यू से. मतलब हमारा कहने का मतलब ये है, अगर हम इसके फैक्टर बना पाए तो ये बहुत बढ़िया रहेगा, अदरवाइज यू कैन स्टॉप हेयर आल्सो. फॉर योर वेरिफिकेशन यू कैन चेक 1 टाइम मोर सो दैट यू विल सी दैट आर क्वेश्चन इज करेक्ट. सो लेट अस सी हमने क्या क्या है. इंटीग्रेशन कर दिया विद रिस्पेक्ट टू एक्स, दैट इज ई रेज टू पावर 2x प्लस 3y ओवर 2 आ गया. लिमिट्स हैं 0 टू 1 माइनस y, 1/2 इज देयर. दिस वन इज इंपॉर्टेंट, 1/2 ऑलरेडी था यहाँ पर, ये हम 1/2 एक तो मिस कर गए हैं. ध्यान से देख लीजिए, जब हमने इंटीग्रेशन करा यहाँ 1/2 मिस कर दे, ये जो 1/2 है ये लिखा नहीं हमने, ये हमारा एक मिस्टेक हुआ. एक्स का लिमिट भर दिया 1 माइनस वाई, 2 इंटू 1 माइनस वाई प्लस 3y माइनस ई रेज टू पावर 0 प्लस 3y, इट इज ओके. ई रेज टू पावर 2 एंड माइनस 2y प्लस 3y, दैट इज y माइनस ई रेज टू पावर 3y. नाउ यू कैन सी नाउ इंटीग्रेशन y से होएगा. e रेस टू पावर 2 इज सेपरेट, e रेस टू पावर y ओवर 1 इज देयर. सो माइनस e रेस टू पावर 3 y ओवर 3 इज देयर. लिमिट्स पुट कर दिया, जब आपने अपर लिमिट भरा हमारे पास क्या आ गया, e रेस टू पावर 3 ओवर 1 माइनस e raised to power 3 over 3. ये 1/2 लिखना है यहाँ पर,
क्योंकि ये हमारे पास है। जब आपने लोअर लिमिट भरा ई रेस टू पर जीरो, 2 + 0 इज 2, माइनस ई रेस टू पर जीरो, देयर शुड बी ई रेस टू पर 0/3 इज देयर। ये 3 भी है ना, ये हम मिस कर गए, ध्यान से देखिए, ये हम मिस कर गए थे ना यस साथ, ये मिस्टेक हुआ हमारे से। अब हम इसको सॉल्व करेंगे, ये चेंज हो जाएगा उस पॉइंट ऑफ व्यू से। 1/2 अभी बाहर रखिए, यहाँ पर आ जाएगा 2e^3/3 -e² एंड माइनस माइनस विल बी +1/3। अब थोड़ा फैक्टर बदल जाएगा, 1/2 3 इज एलसीएम, 2e^3 -3e² + 1 अब बन जाएगा 1/6 2e³ -3e² + 1, ये बना। अब एक बार चेक कर ही लेना चाहिए, देखिए गलत हो गया ना, हमारे से मिस्टेक हुआ। सो द मोडिफाइड फंक्शन ऑफ ई इज कम आउट टू बी, दिस इज द मोडिफाइड फंक्शन नाउ, दैट इज 2e³ -3e² + 1। 1/6 को तो कॉन्स्टेंट ही मानी। अब देखिए, अगर मैं ई को 1 पुट करता हूं तो f(1) 0 आता है, तो 2 + 1 = 3, 3 - 3। सो व्हाट डज इट मीन? इट मीन 1/6 एक फैक्टर है इसका, e-1। ओके, अब हम बाकी के फैक्टर इसको डिवाइड करके निकाल लेते हैं। 2e³ -3e² + 1, इसको e-1 से डिवाइड कर देंगे, तो 2e² से किया 2e³ -2e² चेंज साइन, सो दिस विल बी कैंसल्ड, -e² एंड दैट इज +1। नाउ अब हम किससे करेंगे? -e से करेंगे, -e से करा तो बन गया -e² एंड +e। नाउ चेंज साइन अगेन, ये कैंसिल हो गया और हमारे पास क्या बचा? वी आर गेटिंग -e + 1। अब हम किससे करेंगे? हमारे पास e है बट वी नीड -e, तो आप -1 से करिए, -e + 1। अब रिमाइंडर 0 आ गया, तो ये तो बहुत बढ़िया हुआ। इसका मतलब जो रिमेनिंग टर्म आया वो ये आया, 2e² - e - 1। तो अब इसको फर्दर अगर हम सॉल्व कर पाए, दैट इज मोर फ्रूटफुल फॉर अस। और फर्दर सॉल्व फैक्टर से देखते हैं, ये बन जाता है 2e² मल्टीप्लाई करके आना चाहिए, तो इसका फैक्टर बनेगा -2e + e, ओके, -1। तो फैक्टराइजेशन कर रहे हैं, इसका फैक्टर आ गया 2e इज कॉमन, e-1 +1 e-1। ओके, ओके साक्षी, टू यस सर, ई प्लस वन ये फैक्टराइजेशन कर दिया। मैं थोड़ा इसको एक्सपेंड करके इसलिए कर रहा हूं ताकि आपको एक बार समझ आ जाए कि हम लोग ऐसे करते हैं। वैसे तो ये जूनियर क्लासेस में बहुत बार करा है, यस सर, वी बहुत हैव हो चुका रिपीटेड दिस स्टफ मेनी टाइम। सो दिस इज द रिजल्टेंट वैल्यू, ये डबल इंटीग्रल का रिजल्टेंट वैल्यू हमारे पास आता है। सो इस वे में वी कैन इजिली सॉल्व दिस डेफिनेट इंटीग्रल और दिस टाइप ऑफ डेफिनेट इंटीग्रल। सो लेट अस टेक वन मोर एग्जाम्पल, द एग्जाम्पल इज द क्वेश्चन इज इवेल्युएट डबल इंटीग्रल, दिस इज वाई डीएक्स डीवाई ओवर द रीजन ए। अब उन्होंने रीजन का नाम ए रख दिया है, वो दे सकते हैं, वेर ए इज द रीजन इन द फर्स्ट क्वाड्रेंट, दिस इज स्पेसिफिकली गिवन टू अस, द रीजन इज लाइंग इन द फर्स्ट क्वाड्रेंट, दिस इज द पॉजिटिव क्वाड्रेंट बाउंडेड बाय द एलिप्स, एलिप्स इज दिस x² / a² + y² / b² = 1। तो
दिस इज एक्स एक्सिस एंड दिस इज वाई एक्सिस. लेट अस प्लॉट दिस. दिस इज द एलिप्स वी हैव. दिस इज द ओरिजिन. दिस इज सेमी मेजर एक्सिस. दिस इज सेमी माइनर एक्सिस. एंड ऑन एक्स एक्सिस यू नो दैट वाई इज जीरो एंड दिस इज एक्स इक्वल टू जीरो. एंड दिस रीजन वी हैव टू टेक. सो आई प्लॉट ए हॉरिजेंटल स्ट्राइप एंड ए वर्टिकल स्ट्राइप. So we have to take the region in the first quadrant. और अगर हम याद करें तो ये प्लस टू में बहुत बार करा है. इसके कोऑर्डिनेट्स होंगे ए जीरो और इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स होंगे जीरो बी. सिमिलरली दिस इज जीरो माइनस बी. सेमी माइनर एक्सिस है ये. सेमी मेजर एक्सिस माइनस ए जीरो. तो हमें सिर्फ फर्स्ट क्वाड्रेंट में एरिया एवेल्युएट करना है. तो A is given to us. A is the region of integration. This is in xy plane. और अगर हम first quadrant में हैं तो lower limit will always be zero. हम उसी तरह से लेंगे. एक limit variable में लेंगे और दूसरी limit constant में लेंगे. तो last question में हमने x की limit variable में लिया था. अब हम y की limit ले लेते हैं ताकि थोड़ा practice हो जाए. आप घर पर change करके change इसको बोलते changing the order of integration. आप इसको चेंजिंग द ऑर्डर ऑफ इंटीग्रेशन करके घर पर प्रैक्टिस भी कर सकते हैं. सो लेट अस फाइंड द लिमिट्स ऑफ वाई इन टर्म्स ऑफ वेरिएबल. लोअर लिमिट वाई विल वेरी फ्रॉम डाउन टू अप. सो एट दिस पॉइंट वाई इज जीरो एंड एट दिस पॉइंट बिकॉज दिस इज द इक्वेशन ऑफ एलिप्स. सो फ्रॉम दिस इक्वेशन द वैल्यू ऑफ वाई वी विल गेट वन माइनस एक्स स्क्वायर ओवर ए स्क्वायर. Solve a little. This come out to be b square into a square minus x square over a square. So value of y will come out to be plus minus b upon a under root a square minus x square. Because y जब आप इसका square root remove करेंगे तो उस तरफ आएगा plus minus b over a. अब देखिए we are getting two values of y. One is positive, other is negative. So the value of y, a positive value we have to take because we are to evaluate the double integral in first quadrant. So at this point, the positive value will be b over a, under root a square minus x square. And similarly, we can get the limits of x. When you want to find out the limits of x, x will vary from left to right. At this point, x is 0. And at this point, x is a. So this is the region of integration. Now, we can evaluate double integral y dx dy over the region a. So substitute the limits 0 to a, 0 to b over a, under root a square minus x square y dx dy. Now, अब हमें देखना है कि किसका लिमिट वेरिएबल में है. y का लिमिट वेरिएबल में है इसलिए हम क्या करेंगे dx dy को dy dx लिख दें ताकि हम y से पहले इंटीग्रेट कर लें. ओके यू कैन डू इट. यू कैन डू लाइक दिस. तो अब हम y से इसको इंटीग्रेट कर देते हैं और y से इंटीग्रेट करेंगे तो y स्क्वायर ओवर 2 इंटीग्रेशन आ जाएगा. y का लिमिट लगा दीजिए 0 टू b ओवर a a स्क्वायर माइनस x स्क्वायर. नाउ यू कैन सब्स्टिट्यूट द लिमिट्स. 1/2 इज कांस्टेंट तो हम इसको बाहर रख सकते हैं. पुट इन प्लेस ऑफ y दिस वैल्यू. तो दिस कम आउट टू बी b square over a square into a square minus x square. Excuse me, sir. हाँ जी. तो ये minus 1/2 है क्या बार? जी. तो ये minus 1/2 है क्या? 1/2 plus का है. कहाँ लिखा minus? ये वाला sign लिखते हैं. ये equal का sign है. Okay sir, equal. Okay sir. ध्यान से बीच में join करा है. नहीं हाँ जी सर अभी थोड़ी देर पहले करा था. वही बेटा ध्यान से सुनिए ना. शुरू से अगर होते तो कर नहीं लगता. सर इससे पहले से करा था स्टार्ट. ये इक्वल का साइन है. ये इक्वल का साइन डाला.
ओके सर, आगे चलते रहते ना। हाँ, अब जब लोअर लिमिट वाई इक्वल टू जीरो भरेंगे तो जीरो का स्क्वायर जीरो हो जाएगा, तो आप एक बार लगा लीजिए देखने के लिए। अब हमारे पास क्या है, कांस्टेंट वैल्यू का इंटीग्रेशन के साइन के अंडर कोई रोल नहीं है, तो इट कैन बी टेकन आउट बी स्केयर ओवर टू ए स्केयर। अब ए स्केयर माइनस एक्स स्केयर, इसका इंटीग्रेशन करना है एक्स से, तो इट कम आउट ऑफ ए स्केयर एक्स माइनस एक्स क्यूब ओवर थ्री, पुट द लिमिट जीरो टू ए। नाउ सब्स्टिट्यूट द लिमिट बी स्केयर अपॉन टू ए स्केयर फॉर अपर लिमिट ए, व्हेन यू सब्स्टिट्यूट एक्स इक्वल टू ए हेयर, ए एंड ए स्क्वायर विल बिकम ए क्यूब माइनस ए क्यूब ओवर थ्री, एंड फॉर लोअर लिमिट जीरो दिस कम आउट टू बी जीरो एंड दिस विल आल्सो गिव यू जीरो। जीरो सो यू कैन टेक द एलसीएम, थ्री ए क्यूब माइनस ए क्यूब दैट विल बी टू ए क्यूब, सो टू ए क्यूब अपॉन थ्री एंड दिस इज ऑलरेडी देयर बी स्केयर ओवर टू ए स्केयर। नाउ यू कैन कैंसल द टर्म्स इफ इट इज गोइंग टू बी कैंसल्ड आउट एंड द रिजल्टिंग वैल्यू इज 1/3 ए बी स्केयर, दिस इज द रिजल्टिंग एरिया वी विल गेट, इज इट ओके? दिस ओके सर, इज द रिजल्टिंग एरिया। सो इफ यू चेंज द ऑर्डर ऑफ इंटीग्रेशन, चेंज का ऑर्डर ऑफ इंटीग्रेशन मतलब अगर हम वाई की लिमिट एक्स में फाइंड करने की बजाय एक्स की लिमिट वाई में कर दें और वाई की कांस्टेंट में कर दें तब भी उतना ही आएगा। दिस इज योर होम असाइनमेंट, आप घर पर इसको बनाइए। जो मैं होम असाइनमेंट के लिए बोल देता हूँ इसको कॉपी पर सेपरेट आपने करना है, यू विल फॉलो अप दिस क्वेश्चन ऑन सेपरेट कॉपी एंड डू इट लाइक एन असाइनमेंट। लेटर ऑन आई विल आस्क फॉर दिस असाइनमेंट, मैं आपसे असाइनमेंट लूंगा। ओके, यू विल डिपॉजिट योर कॉपीज टू माई ऑफिस लेटर ऑन, बट यू ओके शुड सर, कंप्लीट योर असाइनमेंट वेल इन टाइम। So this is another type of question which we have done. One more important question we have to solve, that is a double integral y dx dy over the region R. region वो कभी कई बार R से लिख देते हैं, कई बार A से लिखते हैं, तो confuse नहीं होएगा, meaning एक ही है। region मतलब area, A का मतलब भी area ही है। So A is the region, R is the region bounded by the parabolas. Parabolas are given to us, that is y square is equal to 4x and x square is equal to 4y. अब दोनों ही parabola की equations हैं और दोनों को देख करके आपको immediately identification हो जाना चाहिए कि ये कौन सा parabola है। ये बहुत important है, इसके लिए हमें plus two में किया हुआ काम याद रखना पड़ेगा। y square is equal to 4x is a right-handed parabola, so you should plot the curve like this, and x square equal to 4y is upward parabola we have. मैं rough end से figure बना रहा हूँ इसलिए थोड़ी lines टेढ़ी हो सकती हैं, आप copy पर बनाते वक्त इस चीज का ख्याल रखिए। This is x square equal to 4y. A point of intersection is clear. This is the origin. And this is another point of intersection. You can name it as P point. अब इसके coordinate find करना important है। तो point of intersection के लिए आप क्या करें? यहाँ पर क्या है? Y from this equation, this one, the value of y is x square over 4. और इस value of y को अब यहाँ put कर दीजिए दूसरी दूसरे parabola में। It will be x square over 4. स्क्वायर इज इक्वल टू 4x, x 4 ओवर 4 माइनस 4x विल बी 0, सो वी शैल हैव 1/4 इज देयर एंड x कैन बी टेकन कॉमन, इनसाइड इज x क्यूब माइनस 4 इज इक्वल टू 0, यू कैन डू लाइक दिस। सो the value of x we should have, and 4 आप जब एलसीएम लेंगे तो यहाँ पर 4 4 16 आ जाएगा, ये बात का खास ख्याल रखिए। एलसीएम लेना है जब आपका अंदर मल्टीप्लाई हो जाएगा।
एक्स भी कॉमन ले लिया आपने, अब आप 1/4 तो 0 हो नहीं सकता, सो देयर फॉर फ्रॉम दिस इक्वेशन इधर एक्स इज 0 और x³ - 16 इज 0, सॉरी x रेज टू पावर 4 इज देयर एंड ओके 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 लिटल मिस्टेक इज देयर, 4 का स्क्वायर भी करना है हमें, वेट ए मिनट हम छोड़ गए यहाँ पर, 4 का स्क्वायर करना रह गया, मैं चेंज करता हूँ, 24 आ जाएगा नीचे। हाँ जी हाँ जी, एक्स रेज टू पावर 4 और 4 का स्क्वायर 16 पहले तो लिखना है, -4x इक्वल टू 0, अब 16 एलसीएम लेकर के एंड दिस कम आउट टू बी 64x इक्वल टू 0, सो फ्रॉम दिस 1/16 तो बाहर रह गया, जहाँ 0 ही बना दो इसको चाहे, क्योंकि वो मल्टीप्लाई हो गया 0 से राइट पर, एंड ऊपर वाली जो इक्वेशन है उससे एक्स कॉमन लीजिए, अंदर आ गया x³, दैट शुड बी x³ - 64 इज इक्वल टू 0, देयरफॉर फ्रॉम दिस इक्वेशन एक्स इज 0 और एक्स शुड बी 4, ओके यहां से वो फॉर्मूला बन गया a³ - b³ का, तो एक्स शुड बी 4, अब एक्स यहाँ तो 0 है यहाँ 4 है, और अगर एक्स 0 हो गया तो पैराबोला में पुट कर दो, इफ वी पुट हेयर अगर एक्स 0 तो वाई कितना आ गया, वाई भी 0 आ गया, और इफ आई पुट एक्स इक्वल टू 4 हेयर, ये देखिए 4 भरेंगे तो 4 4s are 16, तो वाई स्क्वायर इक्वल टू 16 का मतलब y इज इक्वल टू +-4, दो पॉइंट बन गए, अब क्योंकि ये पॉजिटिव क्वाड्रेंट में ही लाई कर रहा है, ध्यान से देखिए फर्स्ट क्वाड्रेंट में है ना, तो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन कौन सा बना, 0 0 बना और दूसरा बना 4 4, तो इसके क्वाड्रेंट हुए 4 4, और ओरिजिन के क्वाड्रेंट तो पहले ही हमें पता होते हैं, वो पॉइंट आ गया, दिस इज ओ एंड दिस पॉइंट इज पी, दीज आर द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन मीन्स वेयर द टू पैराबोलाज आर इंटरसेक्टिंग विद ईच अदर, सो ये हमें चाहिए होते हैं क्योंकि हमें लिमिट्स बनाना होता है, अब हम बनाते हैं द रीजन ऑफ इंटीग्रेशन, देयरफॉर का सिंबल है ये, देयरफॉर द रीजन ऑफ इंटीग्रेशन आर एक्स वाई प्लेन में, अब हमें ये भी बात क्लियर है कि एक को हम वेरिएबल में बनाते हैं और दूसरे को कॉन्स्टेंट में बनाते हैं, तो वेरिएबल में एक को डिसाइड कर लेंगे और एक को कांस्टेंट में, ये दो टाइप ड्रा करनी होती है, हॉरिजॉन्टल का मतलब फॉर एक्स लेफ्ट टू राइट मूव करता है एक्स के लिए और वाई के लिए डाउन टू अप, तो अगर मैं एक्स की लिमिट वेरिएबल में सोच रहा हूं, इफ वी सी एक्स इन टर्म्स ऑफ वेरिएबल, तो लेफ्ट टू राइट पहली बात तो ये पॉजिटिव क्वाड्रेंट में है, एक्स इज 0 टू एंड एट दिस पॉइंट 0 टू दिस, इस पॉइंट पर एक्स की वैल्यू, ये कर्व कौन सी कर्व है, ये अपवर्ड पैराबोला, ये है अपवर्ड पैराबोला दिस वन, तो एक्स की वैल्यू आ गई +-√4y, ये वैल्यू आ जाती है, स्क्वायर हटेगा तो उधर प्लस माइनस हो जाएगा, और +-2√y क्योंकि 4 का स्क्वायर रूट 2 होता है, ये दो वैल्यूज आएंगे, क्योंकि हम पॉजिटिव क्वाड्रेंट में हैं इसलिए हमें पॉजिटिव वैल्यू ही लेना है, 2√y, एक्स की लिमिट आ जाती है और वाई की लिमिट डाउन टू अप, तो वो भी 0 से होएगा और एट दिस पॉइंट द वैल्यू ऑफ वाई इज 4, सो दीज आर द लिमिट्स ऑफ इंटीग्रेशन विच वी हैव टू डू। अच्छा, आप घर पर चेक करेंगे चेंज ऑफ ऑर्डर करके, चेंज ऑफ ऑर्डर करेंगे और ये क्वेश्चन आप मुझे व्हाट्सएप पर भेजेंगे सॉल्व करके, चेंज ऑफ ऑर्डर का मतलब एक्स की बजाय वाई की लिमिट वेरिएबल में और एक्स की लिमिट कांस्टेंट में, और ये सारे बच्चे भेजेंगे, अगर कोई आज एब्सेंट भी है तो उसको मैसेज कन्वे कर दीजिए, मुझे सभी बच्चों का सॉल्व किया हुआ क्वेश्चन चाहिए, देयरफॉर यू विल हैव टू सॉल्व दिस डबल इंटीग्रल वाई डीएक्स डीवाई ओवर आर, यूज द लिमिट्स नाउ 0 to 4 एंड 0 to 2√y y dx dy। अब ये बात देखना बहुत इंपॉर्टेंट है
कि किसकी लिमिट वेरिएबल में है, क्योंकि एक्स की लिमिट वेरिएबल में है। यहां पर देखिए, तो हमें एक्स से पहले इंटीग्रेट करना है, वाई को एक्स से कर नहीं सकते, तो वाई एज इट इज, और डीएक्स का इंटीग्रेशन एक्स, 0 to 2 square root y dy, तो 0 to 4, एंड वाई तो कांस्टेंट का काम कर रहा है इसलिए बाहर रख लीजिए, अपर लिमिट है 2 square root y माइनस लोअर लिमिट 0 के लिए 0। अब ये क्या बन गया, 2 कैन बी टेकन कॉमन, 0 to 4 वाई रेस टू पार 3/2 dy, पुट द लिमिट, इंटीग्रेट कर दीजिए, इंटीग्रेट इट नाउ, एंड व्हेन यू इंटीग्रेट इट इट कम आउट टू बी 1 1 मिस्टेक हमारे से हो गया, जो जब हमने वेरिएबल की लिमिट निकालना है, क्योंकि इस क्वेश्चन में एक बात का ख्याल रखिएगा, जब उन्होंने बोला है कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में ही फाइंड करना है, बी मेक श्योर, इस क्वेश्चन में ऐसा बोला नहीं गया, तो आपकी जो वेरिएबल की लिमिट है वो फिर वेरिएबल में ही आएगी, वेरिएबल में मतलब जैसे एक्स की लिमिट इन टर्म्स ऑफ वेरिएबल है, तो एक्स वेरी करता है लेफ्ट टू राइट, तो ये थोड़ा सा हम यहाँ गड़बड़ कर गए, लोअर लिमिट 0 नहीं बनेगा, लोअर लिमिट 0 उस केस में बनता है जब आपके पास फर्स्ट क्वाड्रेंट ही बोला गया है। ऑलवेज रिमेंबर, ये बहुत बड़ा पॉइंट है, यहां हम मिस्टेक कर चले थे, तो एक्स की लिमिट लेफ्ट टू राइट काउंट करनी है, लेफ्ट पर जो है इस पॉइंट पर एक्स की वैल्यू, ये कौन सा कर्व है, दिस वन, तो इस पॉइंट पर एक्स की वैल्यू आता है 5 square over 4, तो ये एक्स की लिमिट है 5 square over 4। बी मेक श्योर नेवर डू दिस काइंड ऑफ मिस्टेक, so this come out to be y square over 4 and this come out to be y square over 4 and now you can substitute the limit again, this is a big mistake actually sir, agar first kind of... jab first quadrant bola gaya hai, sun lijiye ek baar dhyan se, jab first quadrant bola gaya hai question mein, fir hi dono, agar ye hum हमें बोला था कि ओनली इन फर्स्ट क्वाड्रेंट, फिर हम ठीक कर रहे थे, दोनों लिमिट 0 आनी थी लोअर, फिर हमारा आंसर बिल्कुल ठीक आ जाना था, लेकिन इस केस में बोला नहीं गया है। ओके, जब फर्स्ट क्वाड्रेंट नहीं बोला है, यू विल नॉट डू दिस लाइक दिस, द लोअर लिमिट कैन नॉट बी 0 इन बोथ द केसेस, ओनली केस इज द लोअर लिमिट विल बी 0 व्हेन दे से दैट यू हैव टू इवैल्यूएट इन द फर्स्ट क्वाड्रेंट ओनली, सो it mean you need to substitute upper limit 2 square root y, this is upper limit, and for lower limit this is y square upon 4, so you will substitute y square upon 4 dy. Now so now you will solve a little, just take inside, it's come out to be 2 y raised to power 3/2, and this come out to be y cube over 4 dy. Now you will evaluate this by integrating it with respect to y. Now jab aap y se isko integrate karenge to y raised to power 3/2 + 1 aa jayega, aur niche bhi 3/2 + 1, aisa hum karte the plus 2 mein, y 4 over 4 into 4, ek 4 already hai aur ek 4 ye wala aayega, substitute 0 to 4, so what it come out to be 2 y raised to power 5 over 2, that is 5 over 2, and y raised to power 4 over 16. Now you will substitute upper limit, that is 4 over 5, 4 raised to power 5/2 minus 4
रेज टू पावर 4/16, ये 4 बार आएगा, ऊपर पावर भी 4 है। जब 0 भरेंगे लोअर लिमिट वो तो 0 ही आएगा, इसलिए वो मैं भर नहीं रहा। 4/5, नाउ यू विल सॉल्व दिस, दैट इज 2 रेज टू पावर 2 × 5/2, 2 विल बी कैंसल्ड। 4/4 = 16 × 16/16, 16 इज कैंसल्ड। एंड 4/5 × 2 रेज टू पावर 5, 2 × 2 = 4, 4 × 2 = 8, 8 × 16 = 32 will be there. And now you will solve a little, and it will come out to be 8 and 4 3 = 12 minus 80/5 after taking LCM. So but it come out to be, I think it come out to be 48 in the numerator. So this is the correct answer. This is after doing integration. And remember, I am repeating again, the lower limit will never be zero in both the cases always. It will be zero only when they are talking about the first quadrant. तो तभी ये दोनों लिमिट जीरो आएंगी, अदरवाइज सिर्फ कांस्टेंट वाले ही जीरो बनेगा, वेरिएबल वाला लिमिट वेरिएबल में होएगा। इस बात का खास ख्याल रखिएगा, ये मिस्टेक रिपीट नहीं करिएगा। ओके ओके सर, सर क्वेश्चन के अंदर यू विल चेंज, नो नो, यू विल चेंज द ऑर्डर ऑफ इंटीग्रेशन एट होम एंड डू द क्वेश्चन। सो आई स्टॉप माई क्लास, यू कैन आस्क यूर क्वेरीज नाउ, ask your questions.